हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आप भी सोच रहे होंगे कि आज हम आपको किस तरीके की वीडियो दिखाने वाले हैं या किस तरीके की वीडियो दिखा रहे हैं। तो सबसे पहले भगवान शिव शंकर को हम प्रणाम करते हैं उनके चरणों में, और आगे की वीडियो शुरू करते हैं। आपको आज दिखाते हैं कि हम कहाँ आ चुके हैं। दोस्तों, हम आ चुके हैं वहाँ जहाँ हम कर रहे थे बहुत दिनों का इंतज़ार। जी हाँ, हम यहाँ पे लगाए हैं सर्विस कैंप उन एरियाज़ में जहाँ पे कस्टमर्स हमारे तक नहीं पहुँच पाते हैं, उनके पास। चलिए सबको मिलाते हैं बारी बारी से, क्या क्या इसमें फैसिलिटीज़ हैं आपको दिखाते हैं। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए दिखाते हैं आपको एक एक करके वीडियो में।